हेलो दोस्तों, नमस्ते। पूनम रसोई 24 में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं, आपके साथ शेयर कर रहे हैं बहुत ही बढ़िया और बहुत ही यम्मी डिश खीर बना रहे हैं, जो कि चावल से बनाएंगे। चावल का खीर जो कि हम लोग हर त्यौहार में बनाते हैं, कोई भी शुभ मुहूर्त पे हम लोग इसे बनाते हैं, खीर ज़रूर बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। चावल की खीर बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे चावल, जो कि देखिए ये चावल बहुत ही बढ़िया वाला चावल है। खीर के लिए स्पेशली चावल ही आते हैं। बासमती अरवा चावल होता है। वैसे आप कोई भी चावल ले सकते हैं अरवा, वैसे बासमती चावल में खुशबू बहुत ज़्यादा होता है, तो आप ऐसा चावल ले लें। तो इसे आप आधा घंटा पहले इसे पानी में भिगो के रख दें और उसके बाद हम इसे यूज करेंगे। उसके बाद हमें चाहिए चीनी। इसके बाद हम देखिए 600 ग्राम दूध ले लिए हैं। कच्चा दूध है, फुल क्रीम दूध है। हम पैकेट वाला दूध डाल रहे हैं क्योंकि थोड़ा सा गाढ़ा होता है, तो खीर के लिए ये बहुत ही अच्छा होता है, बेस्ट होता है। और थोड़े से हम ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं कुछ। देखिए कुछ बादाम है, किशमिश है, काजू है, सूखा नारियल है, थोड़े से मखाने हैं, 2 हरी इलायची है और केसर है। अगर केसर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर दें, कोई ज़रूरत है। इसके बिना भी बहुत ही अच्छा बनेगा खीर। और अगर आपको पसंद है तो केसर ज़रूर डालें, थोड़ा सा क्रीमी क्रीमी इसका टेक्सचर आ जाता है और थोड़ा सा कलर भी देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। अब हम गैस ऑन करके एक कढ़ाई हम चढ़ा दिए हैं, जो कि नॉन स्टिक है। आप जब भी खीर बनाएं तो मोटे पेंदी वाले ही बर्तन में खीर बनाएं, क्योंकि खीर हमारा चिपकेगा नहीं। अब हम इस पैन में सबसे पहले थोड़ा सा पानी डाल देंगे, ताकि हमारा दूध इसमें लगे नहीं, चिपके नहीं, क्योंकि दूध कच्चा दूध है। तो इसे हम पहले गर्म करेंगे। अब हम दूध इसमें डाल दे रहे हैं। ये दूध हम 600 ग्राम दूध लिए हैं, फुल क्रीम है, पैकेट वाला। अब हम इसे पहले बॉईल कर लेते हैं। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम करके और इसे बॉईल करेंगे। दूध हमारा उबल रहा है और जब तक दूध उबल रहा है तब तक हम देखिए चावल में से हम पानी निकाल दिए हैं। ये 3 चम्मच हम चावल लिए हैं, यानी कि 50-60 ग्राम चावल होगा। और इसे हम मिक्सी जार में इसे हम क्रश कर लेंगे। बस एक बार चलाएंगे मिक्सी, उसके बाद निकाल देंगे। सिर्फ हमें इसे टुकड़े करने हैं, 2 टुकड़े कर लेंगे। तो एक बार चलाएंगे तो 2-3 टुकड़े हो जाएंगे। बस वैसे हमें क्रश चावल चाहिए, ताकि हमारा खीर गाढ़ा हो। और उसके बाद हम क्या करेंगे कि ड्राई फ्रूट्स को भी हम काट लेंगे। तब देखिए चावल को हम क्रश कर लिए हैं। ध्यान रखिएगा, चावल को पाउडर नहीं बनाना है, सिर्फ क्रश करना है, जिससे कि 1-2-3 टुकड़े हो जाएं। वैसे ये ऑलरेडी बासमती चावल है, तो ये तो बहुत ही छोटे दाने थे ही, तो इसे तो क्रश करने का ज़रूरत नहीं था, लेकिन हम कर दिए हैं, हमको अच्छा लगता है। लेकिन अगर आप जनरल नॉर्मल चावल का बना रहे हैं तो उसे आप ज़रूर से क्रश कर दें, तो उससे अच्छा खीर बनेगा। तो अब हम इसे क्रश कर लिए हैं। अब हम इसे थोड़ा सा घी में भून लेते हैं। देखिए दूसरी तरफ गैस पर हम एक पैन चढ़ा दिए हैं और गैस ऑन कर दिए हैं। देखिए 1 ड्रॉप हम घी डाले हैं इसमें। वैसे ये इसमें ज़रूरत नहीं है, तो अगर आप नॉर्मल बर्तन में बना रहे हैं तो आप घी ज़रूर डालें, 2-3 ड्रॉप। लेकिन हम इसमें 1 ड्रॉप डाल दिए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे चावल, क्रश किया हुआ चावल। देखिए बहुत ही बढ़िया से चावल भुना गया है। इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है, गुलाबी या लाल नहीं करना है, या फिर गोल्डन कलर भी नहीं करना है, ऑफ क्रीम भी नहीं करना है। सिर्फ इसका पानी सूख जाए अच्छे से, आपको खुद पता चल जाएगा कि हमारा चावल अच्छे से भुना गया है। अब हम इसे दूध में डाल देंगे। दूध हमारा गाढ़ा हो रहा है, देखिए क्रीम भी साइड से अच्छे से लग रहा है। फुल क्रीम दूध है तो गाढ़ा तो होगा ही। अब हम इसमें ये भुना हुआ चावल डाल दे रहे हैं। अब हम इसे मिक्स कर देंगे और निश्चिंत रहिए, ये तली में बिल्कुल भी नहीं लगेगा। लेकिन हाँ, चलाते तो रहना ही पड़ेगा ना, 1-1, 2-2 मिनट पे हम इसे देखेंगे ज़रूर, चलाएंगे ज़रूर। लेकिन ये गाढ़ा होने के बाद भी अब ये चिपकेगा नहीं और बहुत ही अच्छे से गलेगा और बहुत ही बढ़िया खीर बनता है। इस तरह से हम बनाएंगे तो आप ज़रूर इस तरह से एक बार बना करके देखें, ट्राई करें, बहुत बढ़िया खीर बनता है इस तरह से बनाने पर। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर करके, मीडियम टू लो फ्लेम करेंगे और इसे धीरे धीरे पकने देंगे, ताकि अच्छे से खीर का चावल हमारा बढ़िया से गल जाए। अब हम इसे
ढक देते हैं, लेकिन आधा ही ढकेंगे ताकि थोड़ा सा इसमें से भाप निकलते रहे, नहीं तो पूरा ढक देंगे तो दूध उफन करके गिरने लगेगा। इसलिए पूरा नहीं ढके, आधा से थोड़ा सा ज़्यादा ढक दे, लीड को थोड़ा सा अलग करके रखें ताकि दूध का भाप निकलते रहे। और 1-2 मिनट पर हम इसे चलाते रहेंगे। देखिए इस तरह से हमारा खीर बन रहा है। ढक्कन हम हटा के देख लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया से खीर बन रहा है और बिल्कुल तली में नहीं चिपका है। देखिए चावल भी क्रैक हो रहे हैं। देखिए चावल भी क्रैक हो गया है, फट रहा है चावल भी, और बढ़िया से बिल्कुल निश्चिंत होकर के खीर हमारा बन रहा है। बिल्कुल चिपकने का डर नहीं है। इस तरह से आप भी स्टिक से बनाइए खीर, बिल्कुल निश्चिंत होकर के बनाइए, बिल्कुल नहीं चिपकेगा आपका खीर, बहुत ही अच्छा बनता है। चलिए अब इसे फिर से ढक देते हैं, उतना ही पे थोड़ा सा छोड़ देंगे खुला हुआ। खीर अभी बन रहा है, तो अब क्या करेंगे हम कि 2 चम्मच दूध में 6-7 धागा केसर का डाल दिए हैं ताकि इसमें उसका बढ़िया से कलर मिक्स हो जाए। उसके बाद हम इसे खीर में डाल देंगे और उसके बाद हम ड्राई फ्रूट्स भी काट लेते हैं। देखिए खीर कितना बढ़िया से हमारा गाढ़ा हो गया है, और थोड़ा भी आपको मेरे चलाने के तरीके से पता चल रहा होगा कि थोड़ा भी तली में नहीं लगा है और बहुत ही अच्छा गाढ़ा हो गया है। हम इसमें चीनी डाल देते हैं। चीनी आप अपना मिठास देख लीजिएगा, वैसे हम इसमें आधा कटोरी डाल रहे हैं। चीनी बहुत लोग कम मीठा पसंद करता है और बहुत लोग मीठा भी पसंद करता है, तो हम इसमें आधा कटोरी डाले हैं। देखिए चीनी मिक्स हो रहा है। अब हम इसमें डाल देंगे ये केसर वाला दूध अच्छे से मिक्स करके। इसका बहुत ही प्यारा कलर आता है और टेस्ट भी, फ्लेवर भी, सभी चीज़ें बहुत ही अच्छा इसका होता है केसर डालने से। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप ना डालें। देखिए ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि 50 ग्राम 60 ग्राम चावल में हम 600 ग्राम या 500 ग्राम ही दूध डालें। अगर आपका दूध ज़्यादा लगा, चावल का क्वालिटी पे डिपेंड करता है कि चावल का क्वालिटी कैसा है, उस पर डिपेंड करता है। तो अगर दूध गाढ़ा हो रहा है, आपको लग रहा है कि दूध इसमें और डालना है, तो आप थोड़ा सा दूध उसमें और मिक्स कर सकते हैं। अब हम इसमें इलायची क्रश किया हुआ डाल देंगे। आप पिसी हुई इलायची भी यूज़ कर सकते हैं, डाल सकते हैं। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स कटा हुआ थोड़ा थोड़ा डाल देंगे। क्वांटिटी आप अपने ऊपर, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना ड्राई फ्रूट्स डालते हैं। आपको अपने अपने पसंद के ऊपर है, आपको जितना मन चाहे उतना आप इसमें ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। बहुत लोग प्लेन खीर लोग पसंद करते हैं, तो आपको अपने ऊपर चॉइस है कि आप कितना ड्राई फ्रूट्स डालें, आपके अपने पसंद के ऊपर है। अब हम इसे मिक्स कर देते हैं। देखिए चावल कितना बढ़िया गल गया है, बिल्कुल एक सार हो गया है। इसी तरह का हमें चाहिए कंसिस्टेंसी। देखिए इसी तरह का हमें खीर चाहिए। बहुत ही प्यारा खीर बना है और कलर भी देखिए कितना लाजवाब आया है। इस ट्रिक से आप फॉलो कीजिए इस रेसिपी को, तो आपका खीर बहुत ही बढ़िया बनेगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा और बिल्कुल कभी नहीं खीर चिपकेगा आपके बर्तन में, पिंदी में कभी नहीं चिपकेगा। एकदम निश्चिंत होकर ये खीर आप बना सकते हैं और टेस्ट भी इसका दुगना हो जाता है भूनने से चावल को। तो इस तरह से आप ज़रूर एक बार ट्राई करके देखें। अब हम इसे सर्विंग बाउल में निकाल देते हैं। देखिए खीर हमारा बनके तैयार है। बहुत ही स्पाइसी है, बहुत ही टेस्टी लग रहा है देखने से ही, आप खुद देखिए। अब हम इसे सर्विंग बाउल में निकाल दे रहे हैं। इसका गाढ़ापन देखिए, कंसिस्टेंसी देखिए, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही अच्छा बना है। ड्राई फ्रूट जब हम डालेंगे, तो जब भी हम किशमिश डालेंगे तो हम उसे किशमिश को बीच से काट देंगे, क्योंकि अगर हम ऐसे ही किशमिश डालते हैं तो वो फूल करके गोल गोल हो करके तैरने लगता है। तो जब भी हम किशमिश डालें किसी भी चीज़ में, तो हम उसे कट कर दें और तब हम डालेंगे तो बहुत ही अच्छा होता है। देखिए आप कढ़ाई देख सकते हैं
बिल्कुल नहीं चिपका है तली में। देखिए बहुत ही बढ़िया बना है। और साइड वाला भी हम ऐसे निकाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स आप कुछ भी अपने पसंद से डाल सकते हैं, जो आपको पसंद है। अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कैसा लगा हमारा रेसिपी वीडियो देखने के लिए। थैंक यू।